સુધી અમદાવાદના ઈસનપુર વિસ્તારમાં મિલતનગર અહીંના મુસ્લિમ મહોલ્લામાં સિત્તેર વર્ષના રાજા રામ શાહ છેલ્લા પિસ્તાલીસ વર્ષથી રહેતા હતા આખા મહોલ્લામાં એકમાત્ર હિન્દુ પરિવાર છતાં ક્યારેય તેમને અજાણ્યા હોવાનો અહેસાસ ન થયો જ્યારે લાંબી બીમારી બાદ રાજારામનું નિધન થયું ત્યારે પરિવાર પર આપ તૂટી પડ્યું સગા સંબંધીઓ દૂર હતા

जिन्हें साबित करियो के पड़ोसी एक पहलो सगो छे राजा राम भाई जो थे ये हमारे खास दोस्तों में थे हम लोग पैंतीस साल तो एक साथ में घूमे फिरे रहते थे और इनकी आखिरी इच्छा भी यही थी कि बोले भाई मेरा जब भी मतलब देहांत होगा तो मेरी अंतिम यात्रा यहीं से और तुम्ही लोग निकालना और इनके परिवार भी है वो हमारे साथ हमेशा मिलते जुलते हैं और भी जो भी हमारे उनके त्यौहार में होता था हम लोग आते जाते थे हर चीज़ में मतलब उनके हम सपोर्ट करते थे वो हमारे सपोर्ट भी करता था और मिल के महल्ले वालों ने जितना बन सका उतना मेहनत हमने किया उनके परिवार वाले जो आए उनको बुलाए उसके बाद वो लोगों से हमने पूछा कि भाई तुम्हारे में जो भी रीति रिवाज से होता है आप लोग उसको उस तरह से करो हम आपके साथ में खड़े हैं जो भी चीज़ होगा हम बिल्कुल साथ में खड़े हैं कोई रोक टोक तो आपको नहीं कर सकता है हमने हमारे महल्ले से पूरे महल्ले के अंदर से उनकी अंतिम यात्रा निकाल करके जमालपुर शमशान गृह तक के ले गए और वहाँ पर भी हमने अपने हाथ से ही जो भी करना था सब कुछ किया और उनके परिवार वाले से भी पूछे तो बोले भाई हमको संतोष है उनकी औरत भी जो है वो बच्चे भी हैं और वो अभी भी बोलते हैं कि हम जो भी यहीं रहेंगे और हमारा यहीं खुद का मकान है और हमको इस मेहल्ले से और तुम लोग से बहुत अच्छा मतलब व्यवहार बनता है हम अपने परिवार में बहुत कम जाने की कोशिश करेंगे वैसे टी एम विधि बहुत अच्छे से की गई है हमारे मोहल्ले में से लेके हम लोग निकले तो वहाँ पे एक शादी का माहौल भी था जो मंडक लगा हुआ था आप लोगों ने देखा होगा तो वो शादी के बीच में से हमने मंडक के वहाँ से निकाला और उनको विधि हम लोगों ने बहुत अच्छे से करी और नारे लगाते हुए हमारे उनके जो थे उनके रिश्तेदार हमने उनसे कहा कि जिस तरह की तुम्हारी विधि में चलता है उस तरह का जोर लगा के आप चलो हम आपके साथ में है हम वहाँ से रात राम रा, राम राम सत्य का नारा उनके पूरे रिश्तेदारों ने सब ने लगाया और हम भी पीछे पीछे निकले वहाँ से हम लेके इनकी अंतिम यात्रा जमालपुर तक कौमी एकता के हिसाब से हम पूरे के पूरे मुस्लिम परिवार वहाँ के रहने वाले मिल्लत नगर के जो ये बुजुर्ग इंतगा ओप हुए थे इनके पूरे के पूरे हम परिवार से मिल के जो भी हुआ इनकी यमती शमशान यात्रा पूरी की पूरी करी और उनके परिवार रिश्तेदारों को लेके कर यहाँ से हम वहाँ तक गए उनकी हम हम लोग ले एक मानवता खुद अपने काम हम लोग एकता के हिसाब एक से हम लोग ने जो भी हुआ हमारे मुसलमान भाइयों से जो भी बन सका हमने सब मदद करी और आगे इनशाला जो भी होगा हम उसमें और उस आगे परिवार करेंगे। के लिए परिवार हम, के हम के लिए दिन रात हर सिस्टम में खड़े रहेंगे उस परिवार को हम अपने से जुदा नहीं होने देंगे उस परिवार की जो भी जरूरतें हैं उनके रिश्तेदार हो न हो हम खड़े रहेंगे हमारी कमेटी खड़ी रहेगी इनशाला हमारे मुसलमान परिवार खड़ा रहेगा

અને પરિવારે સલામ હોવા છતાં કોઈ પણ ભેદભાવ રાખ્યા વગર મામા બનીને ભાણેજોનું મામેરું ઉભર્યું સમાજમાં જયારે સંબંધો પૈસાથી તોલાતા હોય ત્યારે આ પરિવારે સાબિત કર્યું કે લોહીના સંબંધ કરતા સ્નેહ ના સંબંધો ક્યાંય ઉપર હોય છે

भड़का करके इस तरह से करके करती है वरना हम हिंदू मुसलमान भाई शुरू से एक एक रहे हैं और ना कभी टूटेंगे और ना कभी टूटे हैं और ये तो ठीक है कौमवा है जो भी चल रहा है ये अपनी अपनी सोच है लोग अपने अपने सत्ता के लिए कुछ भी कर ले रहे हैं लेकिन जो हमारे हिंदुस्तान के अंदर आज जो हिंदू भाई हैं मुसलमान भाई हैं सिख भाई हैं ये लोग हमेशा एक होकर के ही रहना चाहते हैं और रहेंगे और जब तक हमारा हिंदुस्तान है हम यहीं जिंदा रहेंगे साहब જો આપણે વિવાદો છોડીને એકબીજાના દુઃખમાં ભાગીદાર બનીએ તો પૃથ્વી પરત સ્વર્ગ છે અને આ વિડીયોને એટલો શેર કરજો કે નફરત કરનારા લોકો સુધી પહોંચે અને આ સંદેશો પ્રેમનો સંદેશો પહોંચે ત્યારે તમારું શું કેવું છે હિન્દુ અને મુસલમાન એકતા વિશે કોમેન્ટ બોક્સમાં જરૂરથી જણાવજો